वालेकुम। आज जो मैं ये वीडियो आपके बीच में लेकर आ रहा हूँ, ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो बेरे हैं, जिनके कानों में घर्राहट की आवाज़ आती है, भरभराहट रहती है कानों के अंदर, कानों की बहुत सारी प्रॉब्लम कानों में क्रिएट होती है। तो उसी को लेके मैं इस वीडियो को लेकर आया हूँ। और एक बात याद रखना, अब आप मेरी वीडियो को जो है अगर अच्छी लगे तो वीडियो के नीचे जो रेड कलर का बटन है उसे दबा के सब्सक्राइब जरूर कर दें, क्योंकि अगर आप मेरी वीडियो सब्सक्राइब करेंगे तो मेरा मोटिवेशन बढ़ेगा, मैं आपके लिए नई से नई वीडियो लेकर आऊँगा। शेयर करिए, लाइक करिए। अब मैं आपको बताता हूँ करना क्या है। जिन लोगों के कानों के अंदर प्रॉब्लम है, कानों में घर्राहट की आवाज़ आती है, देखा होगा कि एक कान में कुछ और दूसरे कान में कुछ अजीब सा रहता है, उसकी वजह से सर में दर्द रहता है, बहुत सारी दिक्कत। तो मैं आज इसके लिए कोई दवाई नहीं बता रहा, एक बिल्कुल छोटी सी ट्रिक है और इंशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट है। आपको कुछ नहीं करना, आपको ये नाक बंद कर लेनी है और नाक बंद करने के बाद जोर से पूरी ताकत लगा के सांस को जो है बाहर को निकालना है, मतलब जोर से करके इस तरीके से। देखो मैं दिखा, मतलब कानों को खूब फुलाना है, नाक और मुँह को बंद करके, तो कानों के पर्दे पर रोड लोड पड़ेगा। देखना, आप करके देखो इस तरीके से। मैं जल्दी जल्दी छोड़ रहा हूँ क्योंकि अगर ज़्यादा करूँगा तो वीडियो बड़ी हो जाएगी। आपको जितना हो सके इतना रोकना है इस तरीके करके और छोड़ना, मतलब देर तक रोक रखना है। इससे क्या होगा, पर्दों की एक्सरसाइज होगी और जो इसके आसपास की जो रगें हैं, जिन रगों के अंदर कहीं ना कहीं कोई ब्लॉकेज है, वो रगें भी खुलते चले जाएंगे और बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा। बस इतने सा काम करना है। ये सुबह में, शाम में, जहाँ बैठे हैं, दोपहर में, कहीं पर भी बैठे हैं, जब बैठे हैं, ज़्यादा नहीं है, ज़्यादा करेंगे तो नुकसान होगा, जितना करेंगे इतना फ़ायदा होगा। जहाँ भी बैठे हैं, देखा अगर फ्री हैं तो आपने शुरू कर दिया, पूरी ताकत लगा के जितना भी सांस बढ़ाया जा सकता है, दबा के थे, मुँह बंद करके खूब ज़ोर से। इससे आपके पर्दों की बहुत ज़बरदस्त एक्सरसाइज होगी और बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट है। मैंने बहुत सारे पेशेंटों पे ये आजमाया हुआ है। आप एक बार ट्राई करके देखें। मेरी वीडियो अगर अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। खुदा हाफिज़।